वीडियो को ढूंढने में पूरे 2 घंटे लग गए। पहले ये वीडियो देखो आप। अरे अंकल, ये तुमको बांध के कौन रखा है? अरे बेटा हमारा लड़का बांध के ऐसे कौन रखा बांधता है यार? अबे साला विकास तो चूतिया है का? साला इससे बाप को कौन बांध के रखता है? खांसी है खसरा। साला एकदम से दिमाग नहीं है तुमको। अरे भाई क्या कर दियो यार, रस्सी का अबे यार। अब इनको पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। सही है। जल्दी से पकड़वा लो इनको वरना उड़ जाएंगे। पकड़ो पकड़ो। अबे खांसी है यार खसरा। अरे ओ नहीं भाई। यार, साला तुमको जरूरी था रस्सी खोलने का। अबे तू चिंता मत कर, मैं तेरे पापा को पकड़ के ही रहूंगा। ओ भाई कहाँ जाएगा? अब जवन हम बताए रहे वही करना है। चुपके से अपन लोग गोल पकड़ेंगे और कुछ हो जाए छोड़ना नहीं है। जब हाथ आएगा तभी तो पकड़ेगा। अबे यार।